Welcome back, guys. I hope you all are doing great. This is me, Mitali, and today we are going to cover part 2 of our chapter 9 in class 9th textbook, that is Force and Laws of Motion. I am sure that you all have watched the video 1 in which I have covered the following topics, that is understanding force, balanced unbalanced force, friction, the first law of motion, which is also called law of inertia, the relationship between inertia and mass, and the most important topic that we will continue with today is momentum. If you have not already watched the video, please do go back and watch it to understand the remaining concepts well. Today in this video, we will cover part 2. Wherein we will discuss the second law of motion and then we'll derive the mathematical formula for second law. That is, basically we will define how to measure force. Okay, then we will study the third law of motion and finally we will conclude the chapter with studying conservation of momentum. Okay. To understand the second law of motion, which is the first topic of today, let us first consider a car with a dead battery that is to be pushed along a straight road in this direction. To give it a speed of 1 meter per second, which is sufficient to start its engine. Basically, hame ek dead battery wali car hai, ise start karna hai aur ise straight road mein पुश करना है जिससे उसकी इंजन को स्टार्ट करने की स्पीड जो से चाहिए दैट इज 1 मीटर पर सेकेंड वो अचीव हो जाए. तो ये हम जानते हैं कि अगर एक या दो इंसान उसको सडन पुश देंगे या बेसिकली एक अनबैलेंस फोर्स अप्लाई करेंगे इस डायरेक्शन में तो शायद ही वो कार एक बार में स्टार्ट हो. लेकिन अगर हम कंटिन्यूस पुश देंगे उस कार को थोड़े टाइम के लिए तो ग्रेजुअली उसका एक्सेलरेशन जो है वो अटेन हो जाएगा और वो कार 1 मीटर पर सेकेंड की स्पीड जो हमें चाहिए है वो अचीव कर लेगी. और जब वो कार वो स्पीड अचीव कर लेगी तो वो कार मूव करने लगेगी, राइट? तो इसका मतलब ये है कि जो चेंज इन मोमेंटम है, मोमेंटम जो भी हमने पढ़ा है पिछले वीडियो में, पी जिससे हम मोमेंटम को डिनोट करते हैं, दैट इज इक्वल टू मास इनटू वेलोसिटी एम वी. It is the product of mass and velocity of an object. So, the change in momentum of car hai, it is not only determined by magnitude of force, but also by the time during which the force is exerted. Hai na? Continuous push jab humne diya us car ko thode time ke liye, to wo car ko acceleration mil gaya. Matlab, jo change in momentum hai car ka, wo kaise hua? Sirf force ki wajah se nahin, par by the time during which the force is exerted. Isko, if we have to state this, ya isko conclude karna ho, to hum ye kahenge ki the force necessary to change the momentum of an object depends on time rate at which the momentum is changed, right? To isse hamara second law of motion hai, wo ye kehta hai, कि the rate of change of momentum of an object is proportional to applied unbalanced force in the direction of force. है ना? Rate of change of momentum किस चीज के proportional है? It is proportional to the applied unbalanced force in the direction of force. Now by knowing this statement, अब हम क्या करेंगे? We are going to derive the mathematical formula for second law of motion. Now, इस mathematical formula को derive करने के लिए हम suppose करेंगे कि हमारे पास एक object है जिसका mass है small m. वो एक straight line में move कर रहा है with a initial velocity small u. It is uniformly accelerated to velocity v, small v. Initial velocity small u, final velocity क्या हो जाएगा v. In टाइम, क्या टाइम लग रहा है उसको ये सब करने में, स्मॉल टी, बाय द एप्लीकेशन ऑफ कांस्टेंट फोर्स एफ.
कैपिटल एफ थ्रू आउट दैट टाइम टी, है ना। तो ये हमारा सिनेरियो है दैट वी हैव कंसिडर्ड, ये हमारे वेरिएबल्स हैं जो हमने कंसिडर किए हैं। ओके, नाउ मोमेंटम जो कि अभी हमने पढ़ा इज मास इनटू वेलोसिटी। तो हमारा इनिशियल मोमेंटम जो हम पी वन से डिनोट करेंगे वो हो जाएगा एम यू, और जो फाइनल मोमेंटम है पी टू वो हो जाएगा एम इंटू वी एम वी। तो जो हमारा चेंज इन मोमेंटम है दैट वुड बी पी टू माइनस पी वन मतलब एम वी माइनस एम यू, या फिर सिंपली अगर हम उसको मैथमेटिकली लिखना चाहें तो इट वुड बी एम इंटू वी माइनस यू। नाउ जो अभी हमने सेकेंड लॉ से पढ़ा कि फोर्स वुड बी प्रोपोर्शन टू चेंज इन मोमेंटम पर यूनिट टाइम, तो एम वी माइनस यू बाय टी। नाउ अब ये जो प्रोपोर्शनैलिटी का हमारा साइन है उसको हटाने के लिए हमें उसको रिप्लेस करना पड़ेगा एक कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी से, तो वो हमने ले लिया स्मॉल के। तो अगर हम इसको रिप्लेस करते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा, हमारा फॉर्मूला एफ इज इक्वल्स टू के एम वी माइनस यू बाय टी। अगर हम देखें इसको केयरफुली तो हमें पता है कि चेंज इन वेलोसिटी पर यूनिट टाइम इज बेसिकली नथिंग बट एक्सेलरेशन, और हम इसको इस स्टेटमेंट में v माइनस यू बाय टी को a स्मॉल a मतलब एक्सेलरेशन से रिप्लेस कर देंगे तो हमें हमारा फाइनल फॉर्मूला मिल जाएगा f इज इक्वल्स टू k m a, राइट। नाउ हम जानते हैं कि मास का ऐसा यूनिट होता है किलोग्राम और एक्सेलरेशन का होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, तो हम यूनिट ऑफ फोर्स है वो ऐसा चूज करेंगे कि जो हमारा कांस्टेंट है के वो वन हो जाए। तो वो करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक यूनिट ऑफ फोर्स में अगर हम चाहते हैं कि हमारा कांस्टेंट वन हो जाए तो हमें वन किलोग्राम मास के ऑब्जेक्ट को वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर की एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करने के लिए जो फोर्स लगेगा दैट इज वन यूनिट ऑफ फोर्स इज इक्वल टू के इंटू वन के जी इंटू वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अगर हम ये वाला सिनेरियो लेके आए तो हमें पता चल तो हमें क्या मिल जाएगा, के इज इक्वल टू वन जो कि हम डिराइव करना चाहते हैं। अगर हमें के इज इक्वल टू वन मिल जाता है तो हमारा फोर्स विल बी इक्वल टू मास इंटू एक्सेलरेशन जो कि हमारे फोर्स का मेजरमेंट का फॉर्मूला है। तो ये जो यूनिट ऑफ फोर्स है वो क्या हो जाएगा, के जी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, जिसे हम न्यूटन कैपिटल एन से डिनोट करते हैं। सो वन न्यूटन क्या होता है, इट इज के जी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। वन न्यूटन इज द एसआई यूनिट ऑफ फोर्स विच इज इक्वल टू मास इंटू एक्सेलरेशन। आई होप यू आर क्लियर विद दिस नाउ। ओके, तो अभी तक हमने पढ़ लिया है कि सेकेंड लॉ ऑफ मोशन क्या कहता है और हमने उसका फॉर्मूला भी डिराइव कर लिया है। फॉर्मूला क्या है, एफ इज इक्वल्स टू एम इंटू ए, और जो यूनिट है फोर्स की वो क्या है, न्यूटन, है ना। अब हम कुछ रियल लाइफ एग्जांपल्स देखेंगे और एक और फिनोमेना स्टडी करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। पहला एग्जांपल जो मैं ले रही हूँ वो बहुत ही कॉमन सा है, अगर आपने कभी भी क्रिकेट देखा होगा या खेला होगा तो भी आपने खुद भी इसको महसूस किया होगा कि जब एक फील्डर कैचिंग पोजीशन में होता है, एक हाई वेलोसिटी बॉल को कैच कर रहा होता है और वो कैच करता है तो क्या करता है, वो अपने हाथ को पीछे लेके जाता है बॉल के साथ और ग्रेजुअली बॉल को ग्रैब करता है। तो ऐसा करने से वो क्या कर रहा है, वो हाथ पीछे क्यों लेता है, वो इसीलिए लेता है जिससे वो टाइम को इंक्रीज कर पाए कि जब तक वो बॉल की वेलोसिटी जीरो ना हो जाए तब तक वो बॉल हमारे हाथ में एकदम से ना पड़े। तो वो टाइम इंक्रीज करके वेलोसिटी जो है उस बॉल की वो डिक्रीज करता है, इससे क्या होता है एक्सेलरेशन जो है बॉल का वो डिक्रीज हो जाता है और ग्रेजुअली जो फाइनल रिजल्ट है इम्पैक्ट जो है वो बॉल का कैचिंग का वो रिड्यूस हो जाता है और उससे क्या होता है फील्डर को चोट नहीं लगती, है ना। अब अगर वो ऐसा ना करे, सपोज कि वो बॉल सडनली स्टॉप हो जाती है तो एकदम से क्या होगा, जो हाई वेलोसिटी है वो डायरेक्टली एकदम से जीरो हो जाएगी, एकदम बहुत कम यूनिट बहुत कम इंटरवल ऑफ टाइम में। तो जो रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम है बॉल का वो बहुत ज्यादा होगा जिसकी वजह से ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा उस कैच को होल्ड करने के लिए,
और उससे क्या होगा, फील्डर को चोट लग जाएगी। जितना ज्यादा फोर्स उसको लगाना पड़ेगा उस बॉल को अपने हाथों में कैच करने के लिए, उतनी ज्यादा उसको चोट लगने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। तो इसीलिए वो टाइम डिक्रीज करने की कोशिश करता है अपने हाथ पीछे लेके, है ना। सिमिलर सिचुएशन है, अगर आपने कभी किसी एथलीट को लॉन्ग जंप करते हुए देखा होगा, तो पीछे एक सॉफ्ट कुशन्ड बेस होता है या सैंड होती है। ये सब क्यों किया जाता है, जिससे जब वो एथलीट यहाँ पे गिरता है तो वो टाइम इंक्रीज किया जा सके, जिससे उसका इम्पैक्ट जो है वो कम हो, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो डिक्रीज इन रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम होता है, जो ये सब चीजें करने से होता है, वो क्या कर देता है, वो फोर्स जो अप्लाई करना पड़ेगा उसको कम कर देता है, जिससे बेसिकली इम्पैक्ट जो पड़ेगा वो। सो नाउ वी नो दैट अगर आपको इम्पैक्ट कम करना है तो आप टाइम इंक्रीज करिए। अगर आप टाइम इंक्रीज करते हैं तो उस टाइम में वेलोसिटी डिक्रीज होगी, वेलोसिटी डिक्रीज होगी तो एक्सेलरेशन कम होगा, एक्सेलरेशन कम होगा तो कम फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा, और कम फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा तो इम्पैक्ट जो है वो भी कम रहेगा। तो ये सब हमारे लिए क्लियर है। अब हमें पता है कि सेकेंड लॉ ऑफ मोशन हमें क्या करता है, हमें मेजर करने का तरीका देता है फोर्स को, by using the formula m into a। और हमारा जो first law of motion है, जिसे हम law of inertia भी कहते हैं, उसको अब हम mathematically express कर पाएंगे, या हम उसको prove कर पाएंगे basically second law की help से, ठीक है। वो कैसे कर पाएंगे वो अब हम देखते हैं। We know that f is equal to mass into acceleration। अब हम acceleration को वापस से substitute करेंगे change in velocity by time। इससे हमें हमारी इक्वेशन मिली F into T is equals to mv minus mu। तो हमारा फर्स्ट लॉ क्या स्टेट करता है, वो ये स्टेट करता है कि अगर आपका ऑब्जेक्ट मोशन में है तो वो मोशन में ही रहना चाहेगा, और अगर रेस्ट पे है तो वो रेस्ट पे ही रहना चाहेगा। बेसिकली वो कोई भी चेंज रेसिस्ट करेगा। तो अगर फोर्स जीरो है, जब फोर्स जीरो अप्लाई करना पड़ रहा है, तो हमें पता है इन दैट केस अगर हम सिंपल सब्स्टिट्यूशन करेंगे तो वी विल गेट एम वी इज इक्वल टू एम यू। अगर हम मास हटा देते हैं तो वी नो दैट वी विल बी इक्वल टू यू, मतलब जो भी इनिशियल वेलोसिटी थी ऑब्जेक्ट की वही फाइनल वेलोसिटी रहेगी। तो ऑब्जेक्ट कंटिन्यूसली मूव करता रहेगा विथ यूनिफॉर्म वेलोसिटी यू थ्रू आउट टाइम टी, राइट। अब इसी में अगर हम देखें कि इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, मतलब अगर आपका ऑब्जेक्ट रेस्ट में है और इनिशियल वेलोसिटी जीरो है तो फाइनल वेलोसिटी भी जीरो रहेगी, मतलब अगर ऑब्जेक्ट रेस्ट में था तो रेस्ट में रहेगा, सिंपल। तो हमने क्या किया, हमने सेकेंड लॉ ऑफ मोशन के हेल्प से फर्स्ट लॉ को भी प्रूव कर दिया मैथमेटिकली, राइट। नाउ वी मूव फॉरवर्ड टू थर्ड लॉ ऑफ मोशन। जो थर्ड लॉ ऑफ मोशन है दैट इज वेरी कॉमनली यूज्ड। वो कहते हैं ना, टू एवरी एक्शन देयर इज एन इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन। दिस इज न्यूटन्स थर्ड लॉ ऑफ मोशन, है ना। अब जो हमारे पहले दो लॉज थे उन्होंने बताया, उसकी हेल्प से हमें पता चला कि कैसे अप्लाइड फोर्स की वजह से हम मोशन चेंज कर सकते हैं, और दूसरे लॉ से हमने डिटरमाइन किया कि फोर्स को कैसे मेजर कर सकते हैं। जो थर्ड लॉ ऑफ मोशन है वो ये कहता है कि जब भी एक ऑब्जेक्ट, व्हेन वन ऑब्जेक्ट एक्सर्ट्स अ फोर्स ऑन अनदर ऑब्जेक्ट, द सेकंड ऑब्जेक्ट इंस्टेंटेनियसली एक्सर्ट अ फोर्स बैक ऑन द फर्स्ट ऑब्जेक्ट। मतलब अगर एक ऑब्जेक्ट ने दूसरे ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगाया है तो दूसरा ऑब्जेक्ट भी उस ऑब्जेक्ट पे फोर्स वापस से लगाएगा। टू एवरी एक्शन देयर इज एन इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन। इसको प्रूव करेंगे एक एग्जांपल से। तो इसके लिए हमने लिया एक फुटबॉल फील्ड, आपने फुटबॉल को किक मारने की कोशिश की, आप स्पीड में थे, आप आए, आपने फुटबॉल को मारे किक, दूसरा प्लेयर भी आया और आप क्या देखते हो कि दोनों का कोलिजन हो गया। अब अगर दोनों प्लेयर्स का कोलिजन हुआ है तो ऐसा तो नहीं होता कि जो मारने आया था बॉल को उसी को लगेगी, ज्यादा लगती दोनों को है, चोट दोनों को आती है। तो ये हम कह सकते हैं कि जो दो पेयर, एक पेयर ऑफ फोर्स एक्ट करता है, सिर्फ एक फोर्स एक्ट नहीं करता, पेयर ऑफ फोर्स एक्ट करता है, मतलब
ये वाला प्लेयर इस पे फोर्स एक्सर्ट करता है और ये प्लेयर इस पे फोर्स एक्सर्ट करता है, मतलब एक पेयर ऑफ फोर्स है जो एक्ट कर रहा है यहाँ पे। ये जो दो फोर्सेस एक्ट कर रहे हैं वो मैग्नीट्यूड में इक्वल होते हैं लेकिन डायरेक्शन में अपोजिट होते हैं, राइट। और ये जो दोनों फोर्सेस होते हैं वो अलग अलग ऑब्जेक्ट्स पे एक्ट करते हैं। इसका मतलब क्या होता है कि ये जो प्लेयर है वो इस पे एक्सर्ट कर रहा है, तो ये फोर्स इस वाले प्लेयर पे एक्ट होगा, और हमारा जो दूसरा प्लेयर है वो फर्स्ट प्लेयर पे फोर्स एक्सर्ट कर रहा है, मतलब दूसरा वाला फोर्स पहले प्लेयर पे एक्सर्ट होगा। कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि दोनों फोर्स, एक पेयर ऑफ फोर्स है, दोनों फोर्स मैग्नीट्यूड में एक से होते हैं लेकिन अपोजिट होते हैं, और दोनों फोर्स अलग अलग ऑब्जेक्ट्स पे एक्ट करते हैं। ये जो दो फोर्सेस होते हैं इनको बोलते हैं हम एक्शन फोर्स और रिएक्शन फोर्स। अब हम आगे क्या पढ़ेंगे, ये जो एक्शन और रिएक्शन फोर्सेस हैं इनकी कुछ प्रॉपर्टीज, और वो हम कुछ एग्जाम्पल से समझने की कोशिश भी करेंगे। सो एज ऑफ नाउ वी नो दैट देयर इज अ पेयर ऑफ फोर्स एक्टिंग बिटवीन टू बॉडीज जिनका नाम है एक्शन और रिएक्शन फोर्स, और हर फोर्स के लिए एक इक्वल और अपोजिट रिएक्शन होता है। ये हमारा थर्ड लॉ ऑफ मोशन है। जो पहली प्रॉपर्टी हम पढ़ेंगे एक्शन और रिएक्शन फोर्सेस की वो ये है कि ये दोनों फोर्स इक्वल होते हैं और अपोजिट होते हैं, ठीक है। इसको समझने के लिए हम एक छोटी सी एक्टिविटी लेंगे जो आपकी बुक में भी मेंशन है। वो एक्टिविटी कहती है कि हम दो स्प्रिंग बैलेंसेस को कनेक्ट करेंगे एक दूसरे से, यहाँ पे कनेक्टेड है। स्प्रिंग बैलेंस बी जो है वो एक वॉल से, स्टिफ वॉल से कनेक्टेड है, उसका एक रिजिड सपोर्ट है, और जो हमारा स्प्रिंग बैलेंस ए है वो फ्री फ्री एंडेड है, ठीक है। अब हमने क्या किया कि जब जो हमारा फ्री एंड है यहाँ से फोर्स एग्जर्ट किया, खींचा इस स्प्रिंग बैलेंस को, मतलब हमने स्प्रिंग बैलेंस ए को खींचा, तो हमने ऑब्जर्व करेंगे कि बी और ए दोनों की रीडिंग जो होती है वो सेम है, वो सेम रहेगी उन दोनों की रीडिंग। इससे हम ये कह सकते हैं कि जो स्प्रिंग बैलेंस ए है वो बी पे कुछ फोर्स एक्सर्ट करता है, और बी भी इक्वल और अपोजिट फोर्स एक्सर्ट कर रहा है हमारे स्प्रिंग बैलेंस ए पे, ठीक है। तो हम क्या देंगे, इन दोनों फोर्सेस का अगर हमने नाम दिया तो जो फोर्स ए बी पे एक्सर्ट कर रहा है वो एक्शन फोर्स हुआ, और वैसे ही एक इक्वल और अपोजिट फोर्स बी ए पे एक्सर्ट कर रहा है वो हम नाम देंगे रिएक्शन का, ठीक है। तो इससे हमें पता चलता है कि हर एक्शन के लिए एक इक्वल और अपोजिट रिएक्शन होता है, ठीक। तो सेकेंड प्रॉपर्टी हम इन फोर्सेस की पढ़ेंगे वो ये है कि ये दोनों हमेशा दो अलग अलग ऑब्जेक्ट्स पे एक्ट करते हैं, ठीक है। इसके लिए सपोज दैट यू आर स्टैंडिंग एट रेस्ट, ठीक है, और आपको वॉक करना शुरू करना है, यू वॉन्ट टू वॉक इन दिस पर्टिकुलर डायरेक्शन, तो आप क्या करोगे, अगर आपको वॉक करना है तो आपको एक्सेलरेशन चाहिए जिसके लिए आपको थोड़ा फोर्स लगाना पड़ेगा। नाउ ये फोर्स लगेगा बेस्ड ऑन द सेकंड लॉ ऑफ मोशन, राइट। एक सिंपल सी चीज है, चलने के लिए भी इतना सारा साइंस भी से चल रहा है ना, तो वही समझ रहे हैं हम। तो ये जो फोर्स है वो क्या है, वो कोई मस्कुलर एफर्ट है जो आप लगाओगे रोड पे, और वो एफर्ट है जो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जाएगा जिस डायरेक्शन में फोर्स है, ये हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो जब आप बेसिकली चलना चाहते हो तो आप रोड को पीछे की तरफ पुश करते हो, और रोड जो है वो आपकी फीट को आगे की तरफ एक फोर्स एक्सर्ट करती है, तो आप रोड को पीछे पुश कर रहे हो और रोड आपको इक्वल एंड अपोजिट फोर्स के साथ आपकी फीट को आगे मूव कराती है। तो इससे हम कह सकते हैं कि ये जो एक्शन और रिएक्शन फोर्सेस है वो हमेशा दो अलग अलग ऑब्जेक्ट्स पे एक्ट करता है, मतलब आप रोड पे लगा रहे थे फोर्स और रोड आपके फीट पे लगा रही थी फोर्स, है ना। अब ये जो थर्ड प्रॉपर्टी हम पढ़ेंगे वो ये है कि उनका जो दोनों फोर्सेस है उनका मैग्नीट्यूड एक सा होता है, दे आर इक्वल इन मैग्नीट्यूड, पर जरूरी नहीं कि वो एक्सेलरेशन एक सा प्रोड्यूस करें। ये हम कैसे कह सकते हैं कि हमें पता है कि मास, इनर्शिया और मास के बीच में भी रिलेशन होता है, फोर्स एक्सेलरेशन मास के बीच में रिलेशनशिप होता है, जितना ज्यादा मास होगा किसी ऑब्जेक्ट का उतना ज्यादा फोर्स लगेगा। तो
तो अगर दो ऑब्जेक्ट्स हैं और दोनों का मास डिफरेंट है तो जो एक्सेलरेशन जो है वो डिफरेंट प्रोड्यूस होगा। उसके लिए हम एग्जांपल कंसिडर करेंगे एक गन का, जिससे एक बुलेट फायर करनी है। तो जब भी आपने देखा होगा कि आप गन से बुलेट फायर करोगे तो आपको एक रिकॉइल होता है, आप पीछे की तरफ, आपको भी फोर्स लगता है ना, झटका लगता है। अगर आपने, ऑब्वियसली आपने नहीं चलाई होगी गन खुद से, पर अगर आपने सुना होगा या देखा होगा तो आपको पता होगा कि एक झटका आपको भी लगता है। वो क्यों लगता है? वो इसीलिए लगता है कि अगर फायर करने से आप बुलेट को फायर कर रहे हो तो बुलेट भी गन पे एक इक्वल और अपोजिट फोर्स एक्सर्ट करता है। पर क्योंकि हमारा गन का वेट जो है वो बुलेट के वेट से ज्यादा है, ऑब्वियसली बुलेट छोटी सी होती है और गन बहुत हैवी और बड़ी होती है, तो गन का वेट बुलेट के वेट से बहुत ज्यादा होता है, तो वो जो फोर्स है बुलेट जो गन पे एग्जर्ट कर रही है वो कम एसिलरेशन प्रोड्यूस करता है। लेकिन गन जो है, क्योंकि वो वेट ज्यादा है और बुलेट का कम है, तो बुलेट के ज्यादा एसिलरेशन, ज्यादा फोर्स लगता है और वो ज्यादा एसिलरेशन से फायर होती है। तो भले उनकी मैग्नीट्यूड इक्वल होती है पर वो एसिलरेशन इक्वल प्रोड्यूस नहीं करते। ये हमारा थर्ड लॉ ऑफ मोशन है और ये हमारे थर्ड लॉ ऑफ मोशन की तीन प्रॉपर्टीज हैं जो अभी हमने डिस्कस करी और पढ़ी। नाउ इससे हमारे ये तीनों जो लॉज हैं वो कंप्लीट हो जाते हैं और हम आगे पढ़ते हैं कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, जो कि एक कंजर्वेशन का लॉ है। ओके, इसको समझने के लिए हम एक सिनेरियो लेंगे जहां दो बॉल्स हैं, एम ए और एम बी। ठीक है, ये ट्रैवल कर रही हैं सेम डायरेक्शन में, है ना, और स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल कर रही है, पर इनकी वेलोसिटीज जो हैं वो डिफरेंट है। तो एम ए बॉल की वेलोसिटी यू ए से चल रही है और एम बी जो मास है बॉल बी का, वो वेलोसिटी यू बी, इनिशियल वेलोसिटी यू बी से चल रही है, पर एक डायरेक्शन में चल रही है, वेलोसिटीज दोनों की अलग है। ठीक है, और हम कंसिडर करेंगे कि यू ए जो है दिस इज ग्रेटर देन यू बी, मतलब फर्स्ट बॉल, ए बॉल की वेलोसिटी बी बॉल की वेलोसिटी से ज्यादा है। तो जब ये दो बॉल कोलाइड होंगी, तो थोड़े से टाइम के लिए होंगी ऑब्वियसली, जब वो कोलाइड होंगी, सपोज टाइम टी के लिए वो कोलाइड हो रही हैं, उस कोलिजन के टाइम पे बॉल ए बॉल बी पे प्रेशर एग्जर्ट करेगा, एफ ए बी हमने उसको कंसिडर किया, और बॉल बी जो है वो बॉल ए पे प्रेशर एक्सर्ट, सॉरी फोर्स एक्सर्ट करेगा, जो हमने बी ए माना है। ठीक है, थर्ड लॉ ऑफ मोशन, राइट। नाउ हम सपोज करेंगे ये कोलिजन हो गया, फिर बॉल आगे बढ़ेंगी, जब ये कोलिजन के बाद आगे बढ़ेंगी तो इन दोनों का जो वेलोसिटी है वो चेंज हो गया, इसका वी ए हो गया और सेकेंड बॉल का वी बी हो गया। ठीक है, ये हमारा सिनेरियो है। सो दिस इज द सेम इमेज जो अभी हमने स्टडी किया, ये वही डोनेशंस हैं जो हमने वहां पे लिए। हम कह सकते हैं मोमेंटम ऑफ बॉल ए बिफोर कोलिजन, मोमेंटम विल बी एम वी, दैट इज मास इनटू वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी जो ए की थी बिफोर कोलिजन, और मोमेंटम फॉर बॉल वी विल बी एम बी यू वी, सेम उसी फॉर्मूले से। नाउ अगर हम फोर्स फाइंड करेंगे तो एफ ए फोर्स विल बी मास इनटू एक्सेलरेशन, तो बॉल ए के लिए एम ए इनटू चेंज जो हो रहा है हमारा मोमेंटम, और बॉल बी के लिए ये आ जाएगा, सिंपल। नाउ थर्ड लॉ ऑफ मोशन कहता है कि एक्शन और रिएक्शन फोर्स इक्वल और अपोजिट रहेंगे, तो एफ ए बी विल बी इक्वल टू, सिंस इट इज अपोजिट तो नेगेटिव, एफ बी ए, सिंपली हम इसे सब्स्टिट्यूट करेंगे तो हमें मिल जाएगा हमारा ये इक्वेशन। इस इक्वेशन की हेल्प से हम कह सकते हैं कि एम ए यू ए प्लस एम बी यू बी, मतलब टोटल मोमेंटम ऑफ टू बॉल्स ए एंड बी बिफोर कोलिजन विल बी इक्वल टू टोटल मोमेंटम एम ए वी ए प्लस एम ए वी बी आफ्टर कोलिजन, है ना। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आइडल कोलिजन एक्सपेरिमेंट है, आइडल कंडीशंस है, तो सम ऑफ मोमेंटा, मोमेंटा मतलब प्लूरल ऑफ मोमेंटम ऑफ टू ऑब्जेक्ट बिफोर कोलिजन इज इक्वल टू सम ऑफ मोमेंटा आफ्टर कोलिजन, प्रोवाइडेड दैट देयर इज नो एक्सटर्नल अनबैलेंस्ड फोर्स एक्टिंग ऑन देम, है
है ना, अनबैलेंस्ड, इसीलिए कोई फोर्स इसलिए हम कंसिडर नहीं करेंगे कि आइडल कोलिजन एक्सपेरिमेंट है, सारे एक्सपेरिमेंट्स हम आइडल कंडीशंस में ही कंसिडर करते हैं। तो क्योंकि इनिशियल और फाइनल जो है वो इक्वल है, तो इसको हम कहते हैं लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, मतलब टोटल मोमेंटम ऑफ टू ऑब्जेक्ट इज अनचेंज और कंजर्व बाय कोलिजन, है ना, कोलिजन के पहले जो था वही कोलिजन के बाद होगा। तो ये जो अभी हमने कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम पढ़ा, इट इज अ कंजर्वेशन लॉ, मतलब आपका जो मोमेंटम था बिफोर कोलिजन वो आफ्टर कोलिजन सेम ही रहेगा। तो बेसिकली मोमेंटम कंजर्व हो रहा है, लॉस नहीं हो रहा है। ऐसे ही आपने कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पढ़ा है ना, और चार्जेस भी है, ऐसे कंजर्वेशन लॉस काफी होते हैं। ये सारे लॉस बहुत फंडामेंटल हैं फिजिक्स के लिए, ये ऑब्जर्वेशंस और एक्सपेरिमेंट्स के बेसिस पे डिफाइन किए जाते हैं। पर हमें ये याद रखना होगा कि जो कंजर्वेशन लॉज होते हैं उनको प्रूव नहीं कर सकते, है ना, इनको वेरीफाई कर सकते हैं, डिसअप्रूव कर सकते हैं एक्सपेरिमेंट्स की हेल्प से, पर इनको प्रूव नहीं कर सकते। तो अगर कोई एक्सपेरिमेंट हमने लिया है ना, और उसको हम कर रहे हैं तो ऑब्जर्व करना चाहते हैं रिजल्ट्स को, 10 में से 8 बार एक पर्टिकुलर रिजल्ट आता है, पर 2 बार नहीं आता, तो वो जो 2 बार नहीं आया उसकी हेल्प से आप आसानी से डिसअप्रूव कर सकते हो इस लॉ को, है ना, कि नहीं ऐसा नहीं है, क्योंकि सभी सिनेरियोज में रिजल्ट सेम नहीं आ रहे, भले 8 बार सही आया था पर 2 बार तो गलत आया ना, तो वो जो 2 बार है वो इनफ होते हैं डिसअप्रूव करने के लिए उसको। तो वैसे ही सिंस ये लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम है, तो इसको भी काफी सारे ऑब्जर्वेशन और एक्सपेरिमेंट्स के बाद रिड्यूस किया गया है ना। लेकिन आज तक, बहुत इंटरेस्टिंग है ये नोट करना, कि आज तक कोई भी ऐसी सिचुएशन नहीं आ पाई है जो कॉन्ट्रडिक्ट करती हो इस लॉस को, है ना। बहुत सारे एवरीडे फिनोमेना होते हैं जो हमें प्रूव करते हैं कि मोमेंटम कंजर्व होता है, सो यू कैन प्रूव इट बाय मेनी एग्जाम्पल्स। आज तक ऐसा कोई भी एग्जाम्पल नहीं है जो इसको डिसअप्रूव करता हो। ओके, तो आई होप कि अभी आपको कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम समझ आ गया हो। अगर हम क्विकली ये तीनों लॉ जो अभी हमने पढ़े, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है फिजिक्स के लिए, उनको रिकैप करें, तो हम कहेंगे फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन है, वो कहता है कि एन ऑब्जेक्ट रिमेन्स इन अ स्टेट ऑफ रेस्ट और ऑफ यूनिफॉर्म मोशन इन अ स्ट्रेट लाइन अनलेस कंपेल्ड टू चेंज दैट स्टेट बाय एन अप्लाइड फोर्स। इस लॉ को हम लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहते हैं, इसको हमने बहुत डिटेल में हमारे फर्स्ट वीडियो में समझा था। इस वीडियो में हमने सेकेंड लॉ ऑफ मोशन पढ़ा, जो कहता है कि रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज प्रोपोर्शनल टू अप्लाइड अनबैलेंस्ड फोर्स इन द डायरेक्शन ऑफ फोर्स, है ना। हमने मोमेंटम का फॉर्मूला देखा, हमने फोर्स का फॉर्मूला डिराइव किया, ये हमारे सेकेंड लॉ की हेल्प से किया, हमने सेकेंड की हेल्प से फर्स्ट लॉ को प्रूव भी किया। और हमारा थर्ड लॉ है वो ये कहता है कि एवरी एक्शन हैज एन इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन। दो टाइप के फोर्सेस होते हैं, एक्शन और रिएक्शन फोर्स, जो कि इक्वल मैग्नीट्यूड बट अपोजिट डायरेक्शन में एक्ट करते हैं। ये तीनों लॉज ऑफ मोशन बहुत फंडामेंटल है फिजिक्स के लिए, एंड यू मस्ट बी वेरी केयरफुल बाय व्हाइल स्टडीइंग देम एंड अंडरस्टैंडिंग देम, एकदम अच्छे से इनके कॉन्सेप्ट्स क्लियर कर लेना चाहिए। ओके, तो दिस इज ऑल व्हाट इज गिवन इन योर एनसीईआरटी चैप्टर 9, एंड वी हैव कंप्लीटेड दिस पर्टिकुलर चैप्टर ऑल्सो। Thank you so much for watching this video. I hope that I could help you in understanding the concepts well. Please, please, please do like the video. Do drop in your feedback, suggestions. You can comment on this video. You can share this video with your friends to help them also understand, or to relevant audience wherever it can help. Please do subscribe to this channel to never miss any update on any of the videos that I'd be updating in the future. I plan to cover all the chapters of science first, and then I'll move on to other subjects. Okay, you can write to me on learningsutras@gmail.com, and can also visit my website www.learningsutras.net. Is website pe I'll be writing blogs, jahan pe I'll be providing notes and solutions to the problems that are given in the NCERTs in as much detail as possible. I will be coming with my next video on gravitation and then other chapters of science. Thank you so much. Again, until then, stay safe, take care, keep smiling, keep learning. Good day. Bye-bye.